ए रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। नहीं नहीं, सुके सुके सुके। दोस्तों इस तरीके के साउंड इफेक्ट आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। ये अक्सर करके शॉर्ट वीडियो और लॉन्ग वीडियो में यूज किए जाते हैं। आप भी यूज करते होंगे। आपके पास अगर ऐसा साउंड इफेक्ट नहीं है तो यहाँ से फ्री कॉपीराइट आप डाउनलोड कर सकते हैं। कोई कॉपीराइट क्लेम आपको नहीं आएगा। दोस्तों आपने देखा होगा कई यूट्यूबर हैं जो इस तरीके के साउंड इफेक्ट यूज करते हैं अपने वीडियो में, उनको कोई भी कॉपीराइट क्लेम नहीं आता। लेकिन दोस्तों अगर शॉर्ट वीडियो कोई भी आप क्रिएट कर रहे हैं, अगर नॉर्मल वीडियो क्रिएट कर रहे हैं, तो आपके व्यूज़ अगर कम आ रहे हैं तो इस तरह का अगर साउंड इफेक्ट आप यूज़ करते हैं तो व्यूज़ आपका 100% इंक्रीज हो जाएगा। ठीक है। यहाँ पर दोस्तों आपको बता दें इस साउंड इफेक्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में नहीं मिलेगा। ठीक है। इसके लिए आपको वीडियो लास्ट तक वॉच करना है। वीडियो का लिंक हम बताएंगे लास्ट में वीडियो के कहाँ पर आपको मिलेगा। पहले ये साउंड इफेक्ट सारे हम सुन लेते हैं जो 30+ साउंड इफेक्ट हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। A few minutes later. बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा है। अब दोस्तों आपको बता दें कि साउंड इफेक्ट का लिंक आपको कहाँ से मिलेगा। तो सिंपली इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर हमारे टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा। टेलीग्राम पर हमें मैसेज करिए ज्वाइन होकर। उसके बाद आपको वहाँ पर साउंड इफेक्ट का लिंक प्रोवाइड कर देंगे जो आसानी से आप डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत सारे साउंड इफेक्ट हैं जो फ्री कॉपीराइट हैं, कोई कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर अगर पहली बार विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।